जा रहे हो दिसंबर? चलो जा रहे हो तो ये वादा रहा तुमसे कि अगली बार मिलोगे तो उन हालातों से लड़ते हुए थोड़े और मजबूत हो जाएंगे जिनसे इस बार लड़ नहीं पाए थे। वो सारी ख्वाहिशें जो अधूरी रह गई इस साल, अगले साल तक पूरी कर देंगे। दिसंबर, तुम अगली बार आओगे ना, बहुत सी यादें और खुशनुमा लम्हों को साथ में बिताएंगे।